हाय गाइस, मैं आज फिर से आ गया हूँ एक नया लाइव अनबॉक्सिंग वीडियो लेके। चलिए शुरू करते हैं। आप लोग देख सकते हो ये अमेज़न की तरफ से मेरे पास एक पार्सल आया आज ही, तो इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है इसका अंदर का प्रोडक्ट। पैकेजिंग देख सकते हो, कुछ ऐसा टाइप कागज के पैकेजिंग में आया है, ठीक है। तो इसको देखते हैं ओपन करके इसके अंदर कौन सा प्रोडक्ट है। देख सकते हो पैकेज के अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। और ये है मेन प्रोडक्ट, देख सकते हो। और इनवॉइस भी दिखाता हूँ मैं। ये इनवॉइस देख सकते हो, ये तापरिया कंपनी का एक प्रोडक्ट वायर स्ट्रैपिंग, ठीक है जी, फ्लायर, ठीक है। ये 55 रुपीज़ में मैं खरीदा हूँ। और ये देख सकते हो प्रोडक्ट का पैकेजिंग कुछ ऐसा टाइप। यहाँ पर MRP देख सकते हो 65 रुपीज़ दिया हुआ है, ठीक है। चार पैकेज इन अप्रैल 2022 में करा गया है, यहाँ पर लिखा हुआ है। और पीछे कुछ इन्फॉर्मेशन भी है, आप चाहे तो देख सकते हो। तो इसको देखते हैं। देख सकते हो कुछ ऐसा टाइप प्रोडक्ट है। तापरिया ब्रांडिंग, इधर भी तापरिया लिखा हुआ है। और ये WS05 कुछ मॉडल नंबर है शायद से। ये बहुत ही अच्छा है। ओके दोस्तों, हमारा और ये इधर देख सकते हो, इधर एडजस्ट करने के लिए ये भी दिया है। ये एडजस्ट होता है, ये ऊपर नीचे होता है, ठीक है। वायर का थिकनेस के हिसाब से ये ऊपर नीचे करके कटता है। ओके दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और इसके बारे में कुछ जानना है तो कमेंट करना, मैं जरूर कोशिश करूँगा उसके आंसर देने का। फिर आएंगे दूसरी वीडियो के साथ। टिल देन बाय।